साहब, कौन हो? मरीज हूँ। अच्छी बात है, काम की बात शुरू करो। डॉक्टर साहब, मैं अपनी पूरी बॉडी का बॉडी चेकअप कराने आया हूँ। बहुत अच्छी बात है, कपड़े उतारिए, लेट जाइए। हाँ है। ओ, कान ठीक है। ओके, सामने खिड़की है, कूद जाइए। है डॉक्टर साहब, मैं ये नहीं करूँगा। ओके, दिमाग भी ठीक है। अच्छा, ये लीजिए 100 रुपया और 20 समोसे ले आइए मेरे लिए। डॉक्टर साहब, ये तो 10 रुपया है। ओके, आंख भी ठीक है। अच्छा, यहाँ ऊपर कैसे आए? सीढ़ियों से। ओके, पैर भी ठीक है। यहाँ का दरवाजा कैसे खोला? हाथ से। ओके, हाथ भी ठीक है। भाई, आपका सारा चेकअप हो गया। आपको भेजा किसने जबरदस्ती? आप एकदम चुस्त दुरुस्त हैं। ये देखिए, ये रही आपकी मेडिकल रिपोर्ट। डॉक्टर साहब, आपका चेकअप करने का तरीका तो एकदम नया है। भाई, मुफ्त में चेकअप कराएंगे तो ऐसे ही होगा। नेक्स्ट प्लीज।